कभी कभी घर की बरकत सिर्फ भरे हुए फ्रिज से नहीं होती। बरकत तो तब महसूस होती है जब उसमें रखी हर चीज की कदर की जाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शहनाज। स्वागत करती हूं आपका होम ब्यूरा पर, जहां हर दिन एक नई सीख और हर ब्लॉग एक नई कहानी है। आज सोचा फ्रिज की अच्छे से सफाई कर लेती हूँ। सबसे पहले एक एक करके पानी की बोतल्स बाहर निकाल दी, फिर बाकी सारा सामान भी निकाल कर साइड पे रख दिया। कभी कभी किसी चीज को संभालने के लिए पहले उसे पूरा खाली करना पड़ता है, तभी हर कोना अच्छे से नजर आता है। फ्रिज की हर रैक पर जो शीट बिछा रखी थी उन्हें भी निकाल दिया। नीचे रखे कंटेनर भी बाहर निकाल दिए। रोज खोलते हैं, बंद करते हैं, लेकिन कुछ जगहों पर नजर तब जाती है जब उनके लिए वक्त निकाला जाए। अब फ्रिज बिल्कुल खाली हो चुका था, बस यही सही वक्त था उसकी अच्छे से सफाई करने का। धीरे धीरे हर सेल्फ साफ करती गई, हर कोना पोंछते हुए बस एक ही बात दिल में आ रही थी। घर में रखी हर चीज किसी न किसी की मेहनत से ही तो आती है, इसलिए उनका ख्याल रखना भी जरूरी लगता है। सफाई पूरी हुई तो रैक दोबारा लगा दी। नीचे वाला ग्रोसरी बॉक्स भी उसकी जगह पर लगा दिया। उसके ऊपर वाला ग्लास भी साफ करते वापस लगा दिया। अब फ्रिज फिर से धीरे धीरे बनना शुरू किया। जो चीज जहाँ रखती हूँ कोशिश करती हूँ वही रहे। इससे ना सिर्फ ढूंढने में भी आसानी होती है, बल्कि फ्रिज खोलते ही एक अलग सी तसल्ली भी महसूस होती है। एक एक करके सारा सामान दोबारा अंदर रख दिया। अब फ्रिज पहले से ज्यादा साफ भी लग रहा था और हल्का भी। कभी कभी सफाई सिर्फ धूल हटाने का नाम नहीं होती, ये उन चीजों की कदर करने का भी एक तरीका होती है जो रोज हमारे काम में आती है। हर बार सफाई करते हुए बस इतना ही महसूस होता है, अल्लाह ने जो भी दिया है उसका ख्याल रखना भी शुक्र अदा करने का एक तरीका है। शायद इसी छोटी सी बात में घर की बरकत भी छुपी होती है। फ्रिज बंद किया तो लगा आज का एक काम भी दिल से पूरा हुआ, लेकिन अभी फ्रीजर बाकी था। फ्रीजर खोला तो उसका सारा सामान भी बाहर निकाल दिया। वहां भी धीरे धीरे सफाई करती गई। बर्फ के बीच रखी हर चीज को देखते हुए बस इतना ही लगा, कितनी सारी चीजें हम संभाल कर रखते हैं ताकि जरूरत के वक्त काम आ जाए। सफाई पूरी हुई तो फ्रीजर को भी दोबारा भरना शुरू किया। हर पैकेट को उसकी जगह पर रखा और देखते ही देखते फ्रिज और फ्रीजर दोनों फिर से तैयार हो गए। घर की बरकत शायद इसी में होती है कि जो अल्लाह ने हमें दे रखा है उसकी हिफाजत उतनी ही मोहब्बत से की जाए। आज फ्रिज साफ हुआ, लेकिन दिल को सुकून इस बात का था कि घर की एक और जिम्मेदारी आराम से पूरी हो गई। आज का ब्लॉग यहीं पर एंड करती हूँ। होम ब्यूरो फैमिली का हिस्सा बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अल्लाह हाफिज।